हेलो गाइस। तो टाइम हो रहा है अभी 6:13 और भाई यहाँ पे बहुत अंधेरा हो गया, एकदम डरावना सा सीन हो गया है। तो काफ़ी फट रही यार हमारी क्योंकि यहाँ वेलकम बैक दोस्तों आपकी नई वीडियो में। तो अभी हम लोग जा रहे हैं कैंपिंग करने। तो गाइस हमने लगा लिया है अपना कैंप यहाँ पे और एकदम रिवर साइड पे हमने अपना कैंप लगाया है। तो अभी हम रिवर में थोड़ा सा नहाएंगे जाके और उसके बाद देखते हैं क्या कुछ बनाएंगे खाएंगे। और रात कुछ भी हो ना हो, रात आज की बहुत हसीन होने वाली है, ठीक है ना। तो मैं रिवर साइड व्यू दिखाता हूँ आपको थोड़ा। कहाँ रखा है? हेलो हेलो वाह वाह। तो अभी हम लोग जा रहे हैं इसमें नहाने। आओ आओ ब्रो, आओ कम ऑन ब्रो। तो पानी बहुत ही ठंडा है तो हमें थोड़ा सा यार संघर्ष करना पड़ रहा है, पर मजा बहुत आ। हेलो हाय करो या मैन, व्हाट्स अबाउट यू। और ये हमारा कैंप ऊपर लगा हुआ है और हम लोग एकदम जंगल में मस्त मस्ती कर रहे हैं। और ये बड़कवे बालू के महल बना रहे हैं। तो हमने जला ली है अपनी यहाँ पे आग और अभी हम बनाने वाले हैं यहाँ पे बेहतरीन मैगी। और हमें सब लोग देख रहे हैं यार कि हम लोग कर क्या रहे हैं। तो आपको आग वाग दिखाते हैं यार कैसे हमने जलाई। ये मस्त हमारी आग जल चुकी है। ये यूपी मैगी है जिसे हम स्पॉन्सर नहीं कर रहे हैं, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं। ये हमारे राहुल भाई है, प्याज काटने जा रहे हैं और छोड़ भाई बाकी के सामान चाकू वगैरह दे रहे हैं। मैगी बनने वाली है एकदम टेस्टी और बनने के बाद दिखाऊंगा भाई कैसी मैगी मैं बनाता हूँ। मास्टर शेफ डेविड मिश्रा के साथ आप सभी लोग बने रहिए। तो भाई मैगी बन रही है, आप लोग देख सकते हैं। आग वाग जला दी है बावर्ची मिश्रा ने। तो हमारी यहाँ पे प्याज और मिर्च हम लोग तेल में उसको फ्राई कर रहे हैं और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें टमाटर डालेंगे और फिर मैगी। चैनल है भाई शेफ डेविड बना रहे हैं यहाँ पर मैगी और हमने इसमें डाल दिया है मस्त टमाटर अभी। हमारा मस्त मैगी डिलाइट। आग ज़्यादा हो गई दोस्त। अरे तभी तो कह रहे थे नीचे रख दो। मसाला प्लीज़। ये हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स इसमें जा रहा है। तो भाई कलर आ गया है, अपने मसाले पक गए हैं जहाँ तक दिखा देते हैं करीब। ये देखो भाई ये हमारी मस्त तरी बन रही है एकदम बेहतरीन। टाइम हो रहा है अभी 6:13 और भाई यहाँ पे बहुत अंधेरा हो गया, एकदम डरावना सा सीन हो गया है। तो काफ़ी फट रही यार हमारी क्योंकि यहाँ पूरे इस एरिया में हम अकेले ही हैं। तो अब देखते यार खाना वाना बनाना है कि अंधेरा बहुत तेज़ी से हो रहा है, देखिए सूरज उधर ढल गया है। तो बस अब खाने की तैयारी करने जा रहे हैं और बोन फायर लगाएंगे और आग जलाएंगे। और हमने फ़िशिंग की है जिससे मैंने 7-8 मछलियाँ पकड़ी आज। आपको दिखाता हूँ, छोटू भाई उसे साफ़ कर रहा है। वो जो लड़का दिख रहा है ना टॉर्च जला के, वो हमारे छोटू भाई है। ये देखिए मछली को साफ़ कर रहे हैं वो। तो यार अपन लोग भी वेज खाने की तैयारी करते हैं यार और जल्दी जल्दी से खाना बनाते हैं क्योंकि भाई अंधेरा बहुत ज़्यादा हो चुका है। टमाटर वमाटर लेके आओ यार। तो भाई मेरी आंखों से आंसू निकल रहे हैं क्योंकि ये प्याज की माँ बहन हो रही है। दिखा दो, दिखा दो।
प्याज देख सकते हैं आप लोग, अभी प्याज पका रहे हैं। प्याज के बाद बढ़िया टमाटर जाएगा और तगड़ी ग्रेवी बननी है हमारी। और हम बनाने वाले हैं आज तहड़ी, रात का डिनर। उसके बाद तो वही जैसे कि हमारे और राहुल भाई के लिए बन चुका है तहड़ी, और छोटू भाई अपने लिए मस्त मछली को ग्रिल फ्राई कर रहे हैं आग पे। तो वह एकदम फुल कैंपिंग वाला फील आ रहा है। छोटू भाई आगे का क्या प्लान है? ये तो मैं पहली बार देख रहा हूँ, हम और राहुल का नया एक्सपीरियंस है इसे देखते हुए। लेकिन क्योंकि हम लोग वेजिटेरियन है इसलिए ये तो अपने बस का है नहीं। हम लोग खाने वाले हैं तहड़ी। तहड़ी दिखाओ यार जरा दर्शकों को कैसी बनी है। ये भाई मैंने बनाई है तहड़ी, इसे रेट करना सब एकदम बिरयानी ऐसी लग रही है। तो भाई अभी खाएंगे और जलाएंगे बोन फायर और करेंगे डांस। तो मिलते हैं डांस के स्टेज पे। तो भाई हम राहुल भाई और छोटू भाई वेज खाना खा रहे हैं। और भाई जरा मेरी तहड़ी को रेटिंग तो कितना मैंने अच्छा बनाया है? बढ़िया बनाया है, 10 में से 7 मैं देता हूँ भाई। 7 नंबर। तुम भाई कितने दोगे? 10 में से 8। 10 में से 8। भाई इतनी अच्छी बनाई भाई, कुछ भी नहीं था, जंगल में चूल्हे पे बनाई मैंने। 8 नंबर भाई, इतनी मेहनत से बनाई थी यार मैंने। तो भाई तहड़ी देखो कितनी तगड़ी बनी है। मुझे लगता है कि मैं यार, मुझे बावर्ची बनना चाहिए था यार। लग रहे हो ईमानदारी से। तो भाई हमारा कैंप फायर लग चुका है। छोटू भाई फुल फॉर्म में चाय पीते हुए रात में एकदम। और ये भाई हमारे राहुल भाई डीजे ऑपरेटर। और ये हमारा बॉन फायर जल रहा है, ये हमारा सपोर्टिंग लाइट है। और भाई मौसम एकदम चांदनी रात है पहाड़ों के बीच में, एकदम नया सा एक्सपीरियंस है और बहुत मजा आ रही है हम लोग को। बस आग को थोड़ा सा देखना होगा कि यार आग प्रॉपर, इसे बंद करो ना यार, फोकस नहीं कर पा रहा मेरे को। डांस करोगे क्या? ससुराले जीजा। नहीं है वे स्टैंड। बहुते बाबा कौन के सट जाले। भैया की बारी है। बहुत हार्ड, बहुत सही दोस्त। और ये बोन फायर के बीच में हमारे सीनियर साहब डांस करते हुए, बहुत बढ़िया। तो भाई आग जल रही है और बहुत ठंड हो रही है। हम लोग ने नंगे पुंगे होकर डांस भी कर लिया है। तो अभी हो गया सोने का टाइम, तो अभी हम लोग सोते हैं यार। और सुबह यहीं से सूर्य उदय होगा। सुबह का सीन आप लोग को हम दिखाएंगे कैसा सीन होता है। तो भाई तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। और देखते हैं अब सुबह के बाद हम कब वापस आते हैं इन पहाड़ों में। सनसेट नहीं, सनराइज। तो सुबह सनराइज होगा और सनराइज आपको हम दिखाएंगे कैसा दिखता है हमारे यहाँ कैंप से। तो अभी सोते हैं यार। शुभ रात्रि, अपना ख्याल रखें। तो भाई टाइम हो रहा है 9:45 और अभी हम जा रहे सोने, क्योंकि बाहर बहुत अंधेरा हो चुका है और हवा नहीं रही है फट।
तो हम फटाफट रहे हैं कट और जा रहे हैं सोने, और सुबह आपको बेहतरीन हम यहाँ से सनराइज दिखाएंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। तो भाई टाइम हो रहा है यार सुबह के 4:50, और यार आज पता नहीं क्या हो रहा है, ये सुबह नहीं हो रही यार इधर तब से अंधेरा अंधेरा। तो रात में नींद यार बहुत अच्छी आई। तो कैंप में यार सारा सामान मेरा ऐसे ही बिखरा हुआ पड़ा हुआ है तो ठंड यार काफ़ी थी, लेकिन ये कैंप ने हमें यार बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट किया। अभी यार सूरज बिल्कुल निकल ही नहीं रहा है। 4:50 मुझे लगा था 5 बजे तक सुबह हो जाएगी। भाई सुबह के बज चुके हैं 5:20 और हमने बड़ी मुश्किल से जलाई है ये अपनी आग जलाने में हम तीनों दोस्तों के भाई छींके निकल आई लेकिन आग जल गई है, और हम बनाने वाले हैं सुबह सुबह कॉफ़ी, और उसके बाद अपनी कैंपिंग हो जाएगी ख़त्म। तो भाई ये जंगल कैंपिंग हमारी होती है आज ख़त्म, और आई होप आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, और अगर अच्छी लगी है तो लाइक करो, और अपना फेवरेट पार्ट कमेंट करना मत भूलना भाई, शेयर करो, और भाई ऐसा कैंप लो और जंगल के मजे करो, आग जलाओ, सूप बनाओ, मैगी पियो। तब तक के लिए बाय बाय, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।